हेलो फ्रेंड्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्नो मास्टर अभिषेक में। सो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर 4 पार्ट 12, दैट इज़ द चैप्टर नेम पार्ट प्रोग्रामिंग। तो पार्ट प्रोग्रामिंग हम लोग का चैप्टर कंप्लीट होने को है। दिस इज़ द लास्ट वीडियो ऑफ दिस चैप्टर। तो प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था एपीटी क्या होता है, उसमें ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट्स यानी कि जो स्टेटमेंट्स होते हैं वो सारे स्टेटमेंट्स हमने डिस्कस किए थे। ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट में हमने डिटेल में डिस्कस किया था। तो उसी के बेसिस पे हम आज एक एग्जांपल देखेंगे और उसी के साथ इस चैप्टर को समाप्त करेंगे, एंड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। So this is an example of the APT problem, that is automatic programming tool problem. So an APT program for the profiling of the part in figure 2 is to be generated. ये प्रोफाइल है पार्ट का जिसके लिए APT प्रोग्राम आपको बनाना है। एंड द प्रोसेसिंग पैरामीटर्स आर, प्रोसेसिंग पैरामीटर दे रखा है कि फीड रेट हमें कितना देना है, 5.39 इंचेस पर मिनट लेना है। स्पिंडल स्पीड लेनी है 573 RPM, और कूलेंट इज टू बी यूज टू फ्लश चिप्स, कूलेंट को हमें ऑन रखना है। कटर डायमीटर कितना लेना है, 0.5 इंचेस लेना है। द टूल होम पोजीशन इज 0, -1, 0, यानी टूल हमारा कहाँ पे है, एक्स एक्सिस में 0 पे, वाई में -1, जेड में 0 पे। तो ये एक बुक से लिया गया है, ऑटोमेशन की एक बुक है, उससे एग्जाम्पल हमने लिया हुआ है। सो दैट मीन्स टूल की जो पोजीशन है वो यहाँ पे, दिस इज़ अ टूल होम पोजीशन, यहाँ पे जो प्लस साइन देख रहे हैं आप, ये दिस इज़ अ प्लस साइन, तो यहाँ पे आपका टूल होम है। और इस प्रोफाइल के लिए हमें एपीटी प्रोग्राम लिखना है, ये फिगर आपको गिवन है। तो हम कैसे करेंगे, प्रोफाइलिंग करेंगे तो 1 बाय 1 इसके चारों तरफ टूल मूव करेगा, तभी प्रोफाइल कटेगा ऐसा। तो स्टार्टिंग जो टूल की पोजीशन है स्टार्ट पे यहाँ पे है, तो वो मूव करेगा, ठीक है। तो वो मूव कैसे करेगा, लाइक दिस, ऐसे मूव करके, ऐसे लाइक यहाँ से ऐसे, या तो हम ऐसे मूव कराएं, लाइक दिस, ऐसे मूव करता जाए टूल, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर उसके बाद ये ऐसे आ जाए, तो ऐसा हम ये टूल का पथ होगा, ऐसा हम मान रहे हैं। तो अगर हम इस प्रोफाइल की बात करें तो ये प्रोफाइल कैसे बना हुआ है, तो दिस इज़ अ लाइन, कई लाइनों से मिलके बना हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स। और यहाँ पे एक आर्क है जो कि सर्कुलर आर्क है, दैट मीन्स वो सर्कल का एक पार्ट है, वृत्त का एक पार्ट है, ठीक है। तो अगर हम बात करें लाइंस की, तो ये अगर मैं इस लाइन को नाम दे दूं, हर एक लाइन का नाम है, दिस इज़ L1 L2 ऐसे करके यहाँ पे नाम दे रखा है। तो दिस इज़ लाइन L1, फिर उसके बाद आपकी लाइन कौन सी है, L2, ये वाली लाइन को L2 बोल दिया, फिर इसको L3 बोल दिया, ठीक है। अब अगर L1 की बात करें तो किस किस बिंदुओं से मिलके बना हुआ है, P1 और P2 से मिलके आपका L1 लाइन बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपका जो लाइन 2 है वो किससे मिलके बना हुआ है, P4 और यहाँ पे एक पॉइंट मेंशन होगा, ठीक है, P3। तो दिस इज P3 पॉइंट, ये वाला पॉइंट आपका P3 है, तो यहाँ पे मेंशन है, एक्चुअली में ये है। तो P3 P4 से मिलके बना हुआ है आपका लाइन 2, और P4 P1 से मिलके बना हुआ है लाइन 3। और ये जो सर्कुलर आर्क है, दिस इज़ द आर्क जो आपको डैश दिखा रही है, वो सर्कुलर आर्क का सेंटर कितना है, C1 मान रखा है, ठीक है। और वो दो बिंदुओं से होके जा रहा है, उसका एंड पॉइंट आर का क्या है, P2 और P3 है। तो इस तरीके से हमें करना है, और जो टूल की होम पोजीशन है उसको हमने P0 लिख रखा है। तो चलिए देखेंगे कैसे लिखेंगे प्रोग्राम। तो सबसे पहले पार्ट एग्जांपल है ये। तो हम कटर के डायमीटर को स्पेसिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे ये प्रोफाइल है तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मिलिंग ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि हमें कटिंग कर रहे हैं चारों तरफ। हम कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, मिलिंग ऑपरेशन। तो हम यहाँ पे इस तरीके से स्टेटमेंट दे सकते हैं, लाइक दिस, जस्ट अ सेकेंड स्टूडेंट। तो दिस इज स्टेटमेंट। तो ये मशीन लिखा है शॉर्ट में, एनी नहीं लगाएंगे, MACHI मशीन, स्लैश ऑपरेटर, फिर मिल, और ये 1 नंबर। तो इस तरीके से हमने नाम दे रखा है। टारगेट मशीन है, कंट्रोलर टाइप, इस तरीके से। ये ऑलरेडी वैसे उसमें टूल में ले लेता है, इतना आपको लिखना नहीं है। अब कटर का जो डायमीटर उसको सेलेक्ट करेंगे, तो कटर स्लैश 0.5 इंचेस में। अब हमें लाइन बाय लाइन मूव कहाँ से करना है स्टूडेंट्स, P0 से मूव करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पॉइंट कौन सा है, P0 या P0 बोल सकते हैं। तो P0 से हमें मूव करना है।
तो P0 पॉइंट को हमें डिफाइन करना पड़ेगा, जितने भी बिंदु हैं, जितने भी लाइन है, उसको हमें क्या करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे मैंने ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट पहले बताया था प्रीवियस वीडियो में, अगर वो नहीं देखा है तो आप उसको ज़रूर देखें। तो P0 को डिफाइन करने के लिए तो उसकी पोजीशन क्या है, P0 सिंबल बराबर इक्वल का साइन लगाएंगे, और ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट का नाम तो क्या है, ये पॉइंट है, पॉइंट, फिर स्लैश ऑपरेटर, फिर उसकी पोजीशन, पोजीशन कहाँ पे है, ये x में 0 है, y में -1,1.0 है, और z में 0 है। तो ये आपका P0 पॉइंट डिफाइन हो गया। फिर उसके बाद दूसरा पॉइंट कौन सा है स्टूडेंट्स, P1 है। तो दिस इज पॉइंट P1, ये वाला पॉइंट आपका क्या है स्टूडेंट्स, P1 है। ठीक है, तो उसको डिफाइन करेंगे तो वो ओरिजिन पे है, तो उसके लिए हम सिंपल स्लैश ऑपरेटर नाम और फिर उसके बाद उसका लोकेशन 0,0,0। ठीक है, फिर उसके बाद दूसरा पॉइंट P2 है, तो देख सकते हैं, जस्ट अ सेकेंड, दिस इज पॉइंट P2। तो P2 पॉइंट है, ये यहाँ से यहाँ तक की कितनी दूरी है, 6 इंचेस या mm जो भी है, तो 6 यूनिट्स लिया हुआ है इसमें, यानी x में कितना है, ये 6 यूनिट है, y में 0 और z में 0। तो सिंपल है ज्योमेट्री, x में 6.0, y में x में 6.0, y में 0 और z में 0। फिर उसके बाद पॉइंट P3 है, P3 पॉइंट को डिफाइन करेंगे। P3 पॉइंट यहाँ पे आपका देख सकते हैं, दिस इज पॉइंट P3। तो P3 पॉइंट कितनी डिस्टेंस पे है वो हम देखेंगे, x में कितने पे है और y में कितने पे है और z में कितने पे है। एक्चुअल में ये इन्होंने P3 यहाँ पे मान रखा है और C1 यहाँ पे मान रखा है। तो P3 पॉइंट को इन्होंने दिखाया है कि y में 1 दूरी पे है और x में 6 पे है, तो इसलिए इन्होंने P3 को लिखा है 6 और y में 1 और z में 0। P4 पॉइंट कौन सा है स्टूडेंट्स, P4 पॉइंट आपका ये वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी y में कितने डिस्टेंस पे है, ये y में ये वाला पॉइंट जो है y में देख सकते हैं 4, y में 4 है, और x में कितनी दूरी पे है, ये 2 समथिंग पे है। तो यहाँ पे हम देख सकेंगे P4 जो है x में 2 हो गया, y में 0 और z में 0, y में 4 और z में 0। तो इस तरीके से सारे पॉइंट को आप डिफाइन कर देंगे अकॉर्डिंगली। फिर उसके बाद जितनी लाइंस हैं वो लाइन डिफाइन करेंगे। मैंने ऑलरेडी बता रखा है लाइन को कैसे डिफाइन करेंगे। L1 लिखा है, पहली लाइन को डिफाइन कर रहे हैं। लाइन और किससे किससे मिलके बना है, 2 पॉइंट से मिलके बना है, तो स्लैश ऑपरेटर P1, P2। इस तरीके से सर्कल जो है, रेडियस जो आपका आर्क है उसको दिखाएंगे सर्कल के फॉर्म में। तो C1 और इज इक्वल टू सर्कल ऑब्लिक सेंटर, सेंटर क्या लिया है यहाँ पे, P3 माना है, तो सेंटर P3 हो गया और रेडियस 1.0। ठीक है, उसके बाद लाइन L2 को डिफाइन कर रहे हैं। तो लाइन स्लैश ऑपरेटर P4, और ये लाइन L2 जो है कहाँ पे है, टेंजेंट टू सर्कल है और लेफ्ट साइड में है, तो हम लिखेंगे C1 के टेंजेंट है, तो लेफ्ट टेन टू C1। फिर उसके बाद लाइन L3 है, L3 2 पॉइंट से मिलके बनी हुई है, P1 और P4 से, तो P1, 4 इस तरीके से। अब प्लेन को भी डिफाइन करेंगे क्योंकि सारे एक ही प्लेन में है सारे पॉइंट्स, तो हम PL1 एक प्लेन ले लिया है, प्लेन स्लैश ऑपरेटर P1, P1, P2, P3। तो ये सारे एक ही प्लेन में है क्योंकि हमारा XY प्लेन में ही सारा कुछ काम हो रहा है। ठीक है, Z में कोई नहीं है। अब ये सारे पॉइंट्स को डिफाइन कर दिया। फिर उसके बाद क्या डिफाइन करना है, स्पिंडल की स्पीड। तो स्पिंडल लिखेंगे शॉर्ट में SPINDL स्लैश ऑपरेटर, फिर उसका RPM 573। फीड रेट को भी इस तरीके से FED RAT स्लैश ऑपरेटर, फीड रेट जितना दिया था उतना। कूलेंट की सप्लाई को ऑन करना है तो कूल लिख के एंटी लिखेंगे, स्लैश ऑपरेटर ऑन कर देंगे। फिर कहाँ से मूव करेगा टूल, फ्रॉम स्लैश ऑपरेटर P0, तो 0 से मूव करेगा। इस तरीके से ये करेगा। तो जो कंटूरिंग मोशन मूव करेगा वो कैसे कैसे मूव करेगा, तो हम यहाँ पे गो ऑपरेटर यूज़ करेंगे, गो पास्ट L3 टू PL1 टू PL1। तो ये सारी चीज़ें आपको इतना ध्यान नहीं देना। मेन बेसिक क्या है, ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट, इतना आपका काम है। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन कुछ तरीके से अगर एग्जाम में आता है तो इस तरीके से वैसे आएगा नहीं। ये एग्जाम्पल आप एज ए एग्जाम्पल दे सकते हैं अगर APT लिखने को आता है तो। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आप ये इसको कंप्लीट कर सकते हैं और ये समझ सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, और इसी के साथ हम आज का जो चैप्टर है, आज का वीडियो भी कंप्लीट करते हैं और ये Chapter 4 भी आपका कंप्लीट होता है। तो स्टूडेंट्स,
होप आप लोग को ये पूरा चैप्टर कम्प्लीटली समझ में आ गया है। इसमें कोई भी प्रोग्रामिंग में या कहीं भी कोई मैनुअल पार्ट प्रोग्रामिंग में प्रॉब्लम आती है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ आपके इंटरनल इवैल्यूएशन होने हैं, तो जो भी असाइनमेंट आपके दिए गए हैं विद इन द 1 वीक आप उसको कंप्लीट करके सबमिट करें गूगल क्लासरूम में। उसके बेसिस पे आपके इंटरनल मार्क्स लगाए जाएंगे। और साथ ही साथ आपकी उपस्थिति यूट्यूब लेक्चर में देखी जाएगी और ये सारे आधार को मानते हुए आपके मार्क्स लगाए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, होप आप लोग को समझ में आया है, कुछ नया सीखने को मिला है। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ घरों में रहें, सुरक्षित रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।